वालेकुम। बेस्ट कावा फॉर कोल्ड एंड कफ एंड फ्लू फ्रॉम न्यू बॉर्न टू टिल टॉडलर्स, और बड़े भी ये यूज़ कर सकते हैं इजीली। इससे आपका जो बच्चे को सांस लेने में दुश्वारी होती है, जो ज़्यादा रेशा और बलगम आती है, वो सब इससे ड्राई हो जाएगी। चलें स्टार्ट करते हैं। पहले हम इसमें डालेंगे लहसुन के 2 जौ, और ये हैं इंग्रेडिएंट्स। लहसुन के 2 जो मैंने डाल दिए हैं। मोटी इलायची, जो गरम मसाले की इलायची होती है, उसके आपने 2 बीज निकालने हैं, वो डालना है। और 1 चुटकी काली पत्ती चाय वाली, वो आप डाल दें बीच में। मैं थोड़ी सी और ऐड कर दूँगी कि ये रेशा खुश्क करने में बच्चों के लिए हेल्प करती है। और 1 सब्ज़ इलायची, ये मैंने हल्की सी ओपन करके बीच में डाल दी। अब हम इसको एटलीस्ट 10 to 15 मिनट्स बॉयल होने देंगे। मैंने तकरीबन 1.5 कप इसमें पानी ऐड किया है। आप अपनी मुनासबत से जितना ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। वेलकम बैक। अच्छा, इसको 10 to 15 मिनट्स हो चुके हैं बॉयल होते हुए, और अब ये हाफ़ रह चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सब्ज़ चाय, और बस हम इसका चूल्हा बंद कर देंगे, और बस। और अब इसमें जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम हनी ऐड करेंगे इसमें। हनी में ऐड कर रही हूँ लैंगनीज़ का ब्लैक फॉरेस्ट, लेकिन आपने 1 ईयर तक के जो बच्चा है उसके आपने कावे में ऐड नहीं करना है हनी, ठीक है। अगर करना भी है तो लिटिल बिट ऐड करना है, और 1 ईयर से प्लस जो है वो आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में आपको पता है कि खालिस हनी मिलना बहुत मुश्किल है। तो लैंगनीज़ इज़ बेस्ट ऑप्शन फॉर बेबीज़ एंड टॉडलर्स और एल्डर्स, ठीक है। आप बेशक थोड़ा ले लें, लेकिन ये है कि ये कम से कम खालिस होगा। आपको वो जो शुगर वाला ऐड वाला मार्केट में मिल रहा है उससे ये बेहतर चीज़ है। थैंक यू सो मच।